अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई, आपका मेज़बान अहमद हसन। और आज के सफ़र में मैं आपको सैर करवा रहा हूं एक रिज़ॉर्ट की, जो कि वहाँ कैंट में ही है। इसकी सारी की सारी डिटेल आपके साथ शेयर करूंगा, इसका रास्ता, इसकी लोकेशन, इसमें क्या क्या एक्टिविटीज़ हैं। इंशाल्लाह आप हमारे इस व्लॉग में तमाम की तमाम इसमें जो जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं, जितने भी इसमें झूले वगैरह हैं, वो सारे के सारे आपके साथ शेयर करेंगे। तो हमारा व्लॉग एंड तक देखिएगा। वेलिस्टा एम्यूज़मेंट पार्क वाह कॉन्टिनेंटल होटल वाह कैंट से 100 मीटर दूर वाक़ है। इस पार्क में छोटे बड़े हर एक के लिए बहुत सी एक्साइटिंग एक्टिविटीज़ हैं। इस पार्क में मौजूद बहुत से झूले हैं, जिनमें बोटिंग, डिस्कवरी, वर्ल्ड ऑफ जंपिंग कैसल्स और बहुत से और झूले शामिल हैं। इस पार्क में वेल मेंटेन कैंटीन भी बनाई गई है, जिसमें पिज़्ज़ा, जिंगर बर्गर और पापड़ी चाट जैसी बहुत सी और चीज़ें भी शामिल हैं। आप यहां आकर एक अच्छा वीकेंड मना सकते हैं।
ज़ाती तौर पर ये अम्यूज़मेंट पार्क बहुत पसंद आया है। आप भी हमें बताइए कि आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी। हमारा सफ़र जारी रहेगा। हमारे साथ रहने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए।